जब ये चर्च में आई थी तब इसके सर में भारीपन था, पेन था, दर्द था और खांसी भी थी। पर जब इसके ऊपर प्रार्थना हुआ लेट उसके बाद इसका सर दर्द खत्म हो गया और खांसी भी ठीक हो गई। सारी यात्रा में कृष्ण के नाम को लेते हैं। अब बेटे कैसे महसूस कर रहे हो आप? ठीक महसूस कर रहे हो? अब दर्द तो नहीं है, खांसी तो नहीं है? तो ताली बजाओ प्रभु की महिमा के लिए सब लोग।